अमृतसर जम्मू नेशनल हाईवे सुजानपुर दे पुल नंबर तीन नज़दीक बनिया रेलवे अंडरपास बारिश दी वजह नाल बनिया तालाब जिस जम्मू जा गांसण करके यात्री होए परेशान इस तो कई बारी लोगों वलों प्रशासन को मंग की गई कि प्रशासन वलों अंडरपास बना दिता गया है पर उतों की पानी की निकासी कोई भी जगह नहीं है जिसके चलते थोड़ी जि बारिश न ही तलाब का रूप धारण कर लगा है जम्मू कश्मीर जा गुंसा उस फस जा जिस दे चलते यात्रियों काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पैदा है पहले भी कई बार इस अंडरपास वलों कई प्रदर्शन किए गए पर प्रशासन के कना से जू तक नहीं रेंगती पानी इकट्ठा हो पंप के राही पानी तो घट देंदे पर कोई स्थाई समाधान होंगे होया नहीं दिस रहा जिस दजह न जम्मू जात्रियों के काफ़ी रोस वेखण् मिले उन्होंने वलों कहा गया कि प्रशासन को इस वालन देना चाहिए है क्योंकि इस रस्ते राही लोग जम्मू कश्मीर न जाते हैं इस मौके अज सा गल करते हुए उन्हों वालों कहा गया कि उन्होंने तकरीबन चार घंटे हो गए फसे हुए उन्होंने गी फस गई सी अते कोई भी सहायता नहीं मिल रही सी जिस तो बाद चार पांच घंटिया बाद पंजाब पुलिस वालों करेन मंगवा के उन्हों की गड्डी कटवाई गई उस दे नाल ही एक बस जो दिल्ली तो चल के कटरा जा रही थी भी इस पुल के थले फस गई जिसके चलते बस दे यात्री काफी के यात्री काफ़ी परेशान होए और उन्होंने वालों मंग की गई कि इसका जल्दी कोई पक्का समाधान किया जाए तो जो लोगों किसी किस्म की परेशानी ना हो है। गाड़ी, गाड़ी फंस गई तीन चार घंटे हो चुके ऑलमोस्ट ट्राई कर रहे थे इंश्योरेंस कंपनी से भी ट्राई करी बट हेल्प नहीं करी एट द एंड फिर पंजाब पुलिस यहीं पे आके फिर ट्राई करा रीच करने का फिर उन्होंने क्लेम वगैरह मिलवाई है तो उसी से गाड़ी निकालने का ट्राई कर रहे हैं है। काफी तो है। पर क्यों नहीं प्रशासन क्यों नहीं, रहा है। ट्रेनिंग ही नहीं है। पानी निकलेगा का कहां का खाया पिया है नहीं है और लास्ट आठ घंटे से ट्राई कर रहे थे कुछ नींद भी पूरी नहीं हो रही क्या मानसू क्या कुछ करवाओ पानी देखो कितना जमा हो रखा है वो तो सही हुआ हमारे साथ बच्चे छोटे बच्चे नहीं है फैमिली भी आने के लिए गई रही थी वो नहीं पाई वो भी आ रहे होते तो कहाँ जाते हैं सुनील कुमार कहाँ से आ रहे थे मैं दिल्ली से कटरा जा रहे थे अभी यहाँ पर क्या हुआ ये पानी यहाँ पे भरा हुआ था प्रशासन की थोड़ी गलती से पता नहीं क्या है या पानी निकाल नहीं रहे हैं तो गाड़ी बीच में पानी के रास्ते में ही फंस गई है और 20 पैसेंजर हमारे साथ थे तो थोड़ा डर भी लगा गाड़ी के अंदर पानी आने लगा था तो हमने 112 पे बीटी करवाई थी तो हमारे पंजाब पुलिस है जो सर वो अभी आए हमारे पास तुरंत फोन करते हमारे पास आए उन्होंने देखा उन्होंने गाड़ी क्रेन मंगवाई है तब गाड़ी आगे निकलवाई है इतना बुरा हाल है रस्ते का कोई प्रशासन कुछ कर ही नहीं रहा है यहाँ पे कुछ भी हो जाए कल नहीं पता नहीं अंदर क्या हो जाता है गाड़ी के साथ पैसेंजर बैठे थे किसी पैसेंजर कुछ हो जाता है पानी में इतनी लापरवाही कर रखी प्रशासन ने यहाँ पे बहुत ज्यादा परेशान हो गए थे अभी ढाई घंटे से यहाँ खड़े हैं सर भी हमारे साथ बारिश में दो ढाई घंटे से इधर ही खड़े हैं क्या अपील कर बस ये सर ये थोड़ा रास्ते का जो है दिक्कतें आ रही है इसका थोड़ा समाधान हो जाए ये पानी वानी भर रहा है यहाँ से कम से कम पानी निकलवाने का, का तो कम से कम पैसेंजरों को या वीकलों को परेशानी ना हो और मैं तो सल्यूट करता हूँ सर पंजाब पुलिस को एक फोन करते ही पांच मिनट के अंदर अंदर ही हमारे सर विजय सर ये पंजाब पुलिस ये आ गए हैं लगता नहीं की नेशनल हाईवे इसके हालात ये है तो बाकी क्या होगा बाकी ये तो सर आप खुद ही देख रहे हो जो नेशनल हाईवे के ये हालात है तो आम रोड के तो क्या हालात होंगे बहुत ज्यादा दिक्कतों परेशानी आ रही है